Hello everyone, welcome to the video lecture series of Mathematics 4. The subject code is KAS302/KAS402. And here we are in lecture number 2B of unit number 2. So in the previous lecture, हम लोगों ने start किया था method of separation of variables. और मैंने कहा था ये बहुत important method है. It is a calculator for this unit. So I hope कि आपने last lecture देखा और आपको इस method पे थोड़ी सी understanding या थोड़े से step आपको जरूर याद हो चुके होंगे. Right, and this method is nothing but to convert a PDE into ordinary differential equation so that हम उसके solution को calculate कर लें. Right, अब इस lecture में भी मैं इसी method की बात करने वाला हूँ so that हमारे understanding और अच्छी बन जाए. We will take another example, another question so that हम इस method को अच्छे से command कर लें. So चलिए अपना lecture start करते हैं on method of separation of variables. So here is the problem number 2 जो आपको कहता है use the method of separation of variable to solve this particular equation. और अब की बार आप इस question में देखेंगे जो last lecture मैंने question करवाया है वो आपका first order equation था but now this time this is second order derivative, right? तो this is second order equation. अब इसके आगे आपको कुछ condition mention है, तो condition जो mention है हम उनका use बाद में करते हैं, but पहला case क्या है? पहला तो simply separation of variable method use करना है. Equation मुझे given है जिसका solution find out करना है, means I have to calculate the value of v, जो कि किसका function है, जो कि function है x और t का. So what is our first step? हमारा first step होता था कि अगर v x और t का function है, so we will let कि v is equal to capital X capital T be the solution of this equation, right? Where capital X is what? Where capital X is the function of small x only and capital T is a function of small t only. This is our first step. Right, so अगर मुझे यहाँ पे del v over del x चाहिए तो del v over del x की वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी t is a constant one और ये बदल जाएगा d capital x of dx में, क्योंकि आप जब del over del x into x लिखोगे तो this is dx over del x. अब now लेकिन मुझे equation में किसकी वैल्यू चाहिए, del square v over del x square. So अगर मैं यहाँ पे del square v over del x square करूँगा तो this is nothing but capital T is a constant d square x over dx square. Similarly, what is del v over del t? अगर आपको del v over del t calculate करना है, तो this time we are differentiating with respect to t. So, capital X is a constant और ये हो जाएगा d capital t by dt. यानि based on these, this equation can be written as capital T into d square x over d small x square is equal to d capital X into d capital t by d small t, right? So this is the first step जिसमें हम अपनी equation को capital X और capital T की form में convert कर रहे हैं. और इसी step में मैंने आपको बताया था कि what is the next step in this, कि हम इस equation को इस solution जो हमने x t let किया है इससे divide करते हैं both side, तो ultimately ये बनेगा 1 upon x. जब इसे x t से divide करोगे t से t cancel out हो जाएगा, 1 upon x d square x upon dx square is equal to ये हो जाएगा 1 by t dt by small dt. और अब इस equation का solution करने के लिए means capital X और capital T की value को calculate करने के लिए we will let this equation equal to minus p square it is we'll let, right? अब हम यहाँ दोनों part को compare करेंगे, एक बार capital X के लिए एक बार capital T के लिए, and then we will find out the solution, right? So चलिए आगे का step start करते हैं. So now we have the equation 1 upon x d square x upon dx square is equal to this one is equal to minus p square let. तो पहले हम करते हैं x वाले term को p square से compare, यानि कि 1 upon x d square x, यानि इसका case 1 ले लेते हैं. So this is the case 1, 1 upon x d square x over dx square is equal to minus of p square, right? अब इस equation को solve कैसे करूं? तो ये equation एक second order equation है, तो इस equation को solve करने के लिए हम इस equation को लिखते हैं d square capital X over dx square is equal to minus of p square into capital X, और this equation can be written as d capital X over dx square plus p square x is equal to 0. तो ये जो equation यहाँ पे बनी है, this is nothing but the ordinary differential equation of second order. अगर मैं यहाँ पे, अगर आपको याद हो d by dx को हम capital D let करते थे, मैं अब ordinary differential equation की बात कर रहा हूँ, PDE की बात नहीं कर रहा हूँ. ये हमने यहाँ नहीं पढ़ा, ये आपने अपने M1 या M2 में कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, right? Ordinary differential equation. So d by dx अगर d हो तो ये equation भी इसी form में बनती है, d square plus p square और यहाँ पे x constant is equal to 0. और इस equation के solution का मतलब है we have to find out the CF and with PI. Right. अब right hand side तो है नहीं, तो PI तो calculate होना नहीं है, केवल क्या calculate होगा, केवल CF calculate होगा. And if you remember for CF calculation हम एक auxiliary equation form करते हैं, और उस auxiliary equation का मतलब क्या होता है, m square
प्लस पी स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो. द सेम थिंग कि डी की जगह एम लेट कर लेते हैं. अब इस इक्वेशन में आप देखोगे तो एम की वैल्यू क्या आएगी, एम की वैल्यू आएगी प्लस माइनस ऑफ पी आई, यानी कि वी हैव अ कॉम्प्लेक्स रूट्स. और जब कॉम्प्लेक्स रूट्स होते हैं इन केस ऑफ ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, तो उस केस में सी एफ कैसे लिखते हैं, उस केस में सी एफ लिखते हैं सी वन कॉस ऑफ पी एक्स प्लस सी टू साइन ऑफ पी एक्स. तो ये कहलाएगा आपका सी एफ, बट पी आई यहां पे जीरो है ना. तो अल्टीमेटली इस इक्वेशन का सोल्यूशन कौन हुआ, ये जो सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन है इसका सोल्यूशन कौन है, सी एफ प्लस पी आई. अब सी एफ के लिए हमने ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाई, रूट्स कैलकुलेट करे एंड ऑन द बेसिस ऑफ रूट दिस इज द सी एफ पोर्शन. पी आई यहां पे है नहीं, तो अल्टीमेटली कंप्लीट सॉल्यूशन एक्स की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज सी वन कॉस ऑफ पी एक्स प्लस सी टू साइन ऑफ पी एक्स, राइट. अब यहां पे अगर आपको याद नहीं भी है ना, तो बस ये स्टेप यहां पे याद कर लीजिए, समझ लीजिए, अब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर हमारे पास ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन है तो हम उसका सी एफ कैसे लिखते हैं और उसको उस केस में हमने किस तरह से सॉल्यूशन लिखा है, राइट. अब यही सेम चीज, अब तो ये तो हो गई कैपिटल एक्स की बात, जब हमने किसको कंपेयर किया था, दिस एक्स टर्म विल कंपेयर बाय दिस कांस्टेंट. अब केस नंबर टू लेते हैं, किसमें, जब हम टी वाले टर्म को, ये जो टी वाला टर्म है इसको पी स्क्वायर की कांस्टेंट में लेट करेंगे. सो वन बाय टी डी टी बाय डी टी इज इक्वल टू माइनस पी स्क्वायर. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो ये सॉल्यूशन आपका बन रहा है फर्स्ट ऑर्डर, राइट. तो ये तो इक्वेशन हमारी सेकेंड ऑर्डर बनी थी, बट ये इक्वेशन कैसा डेरिवेटिव है, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है. तो इस केस में जैसे हमने लास्ट लेक्चर में किया था, सेम उसी तरह से सॉल्यूशन है कि डी टी बाय कैपिटल टी इज इक्वल टू माइनस ऑफ पी स्क्वायर ऑफ डी स्मॉल टी. फिर उसके बाद दोनों साइड इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन करने का मतलब दिस बिकम लॉग ऑफ टी इज इक्वल टू माइनस ऑफ पी स्क्वायर टी प्लस लॉग ऑफ कॉन्स्टेंट दैट इज सी टू. इसके बाद लॉग सी टू आपका यहां माइनस में आ जाता है, वो बन जाता है टी बाई सी टू. और अल्टीमेटली यहां से हमें टी बाई सी टू की वैल्यू मिली थी ई टू द पावर माइनस पी स्क्वायर टी, जहां से आप टी कैलकुलेट करोगे सो टी बिकम्स टी इज इक्वल टू सी टू ई टू द पावर माइनस ऑफ पी स्क्वायर टी, राइट. सो यही दो कैटेगरी के यहां पे सॉल्यूशन है, या तो फर्स्ट ऑर्डर सॉल्यूशन बनेगा आपको, या फिर ये सेकेंड ऑर्डर टाइप सॉल्यूशन बनेगा जो हमने यहां पे किया है, राइट. इसके अलावा अगर वैसे तो कोई और सॉल्यूशन नहीं है, बट जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बोला था दिस माइनस पी स्क्वायर, अगर मैं माइनस पी स्क्वायर की जगह प्लस पी स्क्वायर लेट करूंगा, उस केस में यहां पे प्लस माइनस पी बनते हैं, तो उस केस में हम कैसे सी एफ लिखेंगे, वो आप बस एक डिफरेंस आगे क्वेश्चन में देखने वाले हो, राइट. सो फिलहाल के लिए अभी आगे की बात नहीं करते हैं, फिलहाल हमारा कॉन्सेप्ट बहुत सीधा सीधा है कि हमने अपनी गिवन इक्वेशन में एक्स टी लेट किया था, उसके बेस पे इक्वेशन को कैपिटल एक्स कैपिटल टी की टर्म में कन्वर्ट किया, देन बेस्ड ऑन द कॉन्स्टेंट वैल्यू यहां पे पहला सॉल्यूशन आया एक्स के लिए, दूसरा सॉल्यूशन आया टी के लिए. सो व्हाट इज द कंप्लीट सॉल्यूशन, कंप्लीट सॉल्यूशन इज वी एज अ फंक्शन ऑफ एक्स टी इज इक्वल टू एक्स इनटू टी जो हमने लेट किया था. तो दिस इज द वैल्यू ऑफ एक्स एंड दिस इज द वैल्यू ऑफ टी. ये मेरा आंसर हो जाएगा कब, जब मुझे क्वेश्चन में कोई भी कंडीशन गिवन ना हो. अगर वो आपको केवल ये कहता यूज द मेथड ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स टू सॉल्व दिस इक्वेशन विदाउट दीज एनीथिंग, राइट. सो इस केस में हमने यहां पे आंसर को ड्राइव कर लिया, बट अब क्योंकि क्वेश्चन में कंडीशन भी मेंशन है, तो ये कंडीशन किस लिए यूज होती हैं, दीज आर कॉल्ड बाउंड्री कंडीशंस, और इन कंडीशंस का यूज हम करते हैं टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दीज कांस्टेंट, जो यहां पे आपके पास कांस्टेंट बने ना c1 c2 c3, तो इन कांस्टेंट की वैल्यू इस पर्टिकुलर कंडीशन के बेसिस पे कैलकुलेट मिल जाती है, राइट. सो वन बाय वन कंडीशन अप्लाई करते हैं. तो यहां तक का सॉल्यूशन हमारा आ चुका है, अब हम सॉल्यूशन बनाएंगे विद बाउंड्री कंडीशन, यानी बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करने के बाद व्हाट इज द सॉल्यूशन वैल्यू, राइट. सो पहली कंडीशन कहती है v इज इक्वल टू जीरो एट x इज इक्वल टू जीरो. तो अगर मैं इस इक्वेशन के अंदर x की जगह जीरो पुट कर दूं, राइट, तो x की जगह जैसे ही जीरो पुट करेंगे तो ये बनेगा cos ऑफ जीरो और ये बनेगा sin जीरो, और sin जीरो क्या होता है, जीरो. तो अल्टीमेटली ये टर्म आपकी खत्म. इसके अलावा ये जो cos जीरो है, cos जीरो क्या होता है, cos जीरो वन होता है. सो दैट मींस ये टर्म कितनी बची, c1. सो अल्टीमेटली मेरे पास v की वैल्यू क्या बचेगी, v की वैल्यू बचेगी c1 into this complete term जीरो, ये बचेगा आपका c3 e to the power minus p square t, राइट. तो हमारे पास v की वैल्यू ये बची, और v क्या है बेसिकली, v आपका जीरो. तो लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगी, लेफ्ट हैंड साइड भी यहां पे क्या लिखूंगा, अल्टीमेटली जीरो. सो इन दिस इक्वेशन इफ आई एम अप्लाइंग x, x एट x जीरो, t तो t है बट x की जगह जीरो पुट कर रहा हूं, यानी मैं क्या कंडीशन अप्लाई कर रहा हूं, जीरो कॉमा t, v जीरो कॉमा t, आई एम पुटिंग द कंडीशन. सो इस v जीरो कॉमा t की वैल्यू एज पर दिस क्वेश्चन गिवन है एट x इज इक्वल टू जीरो, v इज इक्वल टू जीरो, तो जीरो इज इक्वल टू दिस इज द राइट हैंड साइड. अब अगर यहां पे आप देखें तो कौन सी चीज जीरो हो सकती है,
राइट। अब मैं बोलूं क्या C3 जीरो हो सकता है, अगर मैं पूछूं C3 जीरो है, तो अगर आप इस सॉल्यूशन पे आएंगे तो इस सॉल्यूशन में आप देखेंगे जैसे ही आपने C3 को जीरो पुट किया द कंप्लीट सॉल्यूशन बिकम जीरो, राइट। सो दैट मींस C3 मेरा जीरो नहीं हो सकता। सिमिलरली e टू द पावर माइनस पी स्क्वायर टी मेरा जीरो नहीं हो सकता, क्यों, अगर मैं इस टर्म को जीरो बोलता हूं तो ये कंप्लीट सॉल्यूशन वापस से क्या हो रहा है, वापस से जीरो हो रहा है। बट इस कंडीशन पे एक और कंडीशन है वो है C1, तो क्या C1 जीरो हो सकता है, C1 जीरो हो सकता है क्योंकि अगर इस सॉल्यूशन में मैंने C1 को जीरो पुट भी कर दिया तो मेरा कंप्लीट सॉल्यूशन जीरो नहीं होने वाला। सो इस तरह से हम यहाँ पे कांस्टेंट की वैल्यू को देखते हैं कि किस कांस्टेंट की वैल्यू क्या हो सकती है कि कंप्लीट सॉल्यूशन आपका जीरो ना हो, राइट। सो एज पर दिस कंडीशन अब हम यहां पे लिखते हैं सिंस C3 नॉट इक्वल टू जीरो, सिंस e टू पावर माइनस पी स्क्वायर टी नॉट इक्वल टू जीरो, देयरफॉर C1 इज इक्वल टू जीरो, एंड बाय पुटिंग द वैल्यू ऑफ C1 इज इक्वल टू जीरो इन विच इक्वेशन, इन दिस लास्ट सॉल्यूशन, राइट। अगर मैं इस लास्ट सॉल्यूशन में C1 की जगह जीरो पुट कर दूंगा सो व्हाट इज माय सॉल्यूशन बिकम C2 C3, ये दोनों आपके मल्टीप्लाई हो जाएंगे C2 C3 sin px e to the power minus p square t, तो C2 C3 sin px e to the power minus p square t, दिस इज द नाउ सॉल्यूशन आफ्टर अप्लाइंग दिस फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन, राइट। इसी तरह से हमारे पास एक और कंडीशन है, वो क्या है, v इज इक्वल टू जीरो एट x इज इक्वल टू l ऑल्सो, यानी अगर मैं इस x की जगह l भी पुट करूं l, t, तो यहां पे क्या हो जाएगा c2 c3 sin ऑफ pl और e टू द पावर माइनस p स्क्वायर t, राइट। और ये टर्म भी क्या है, इसकी वैल्यू भी जीरो है, तो जीरो इज इक्वल टू c2 c3 sin ऑफ pl into e टू द पावर माइनस p स्क्वायर t। अब फिर सेम चीज है, अब इस इक्वेशन से अगर मैं आपको बोलूं किसकी वैल्यू जीरो हुई, क्या C2 की वैल्यू जीरो होगी, नहीं, क्योंकि अगर C2 जीरो हुआ तो फिर कंप्लीट सॉल्यूशन जीरो, C3 जीरो ये भी नहीं हो सकता, क्या e की पावर माइनस पी स्क्वायर टी जीरो हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता, बट तो फिर क्या जीरो हो सकता है, साइन PL, दिस साइन PL कैन बी इक्वल टू जीरो, और जीरो का मतलब बेसिकली होता है साइन ऑफ nπ, राइट, वेयर n इज इक्वल टू एनी कॉन्स्टेंट लाइक 1, 2, 3, अगर आप कुछ भी रखते हैं तो साइन में जीरो भी रखते हैं तो साइन जीरो भी जीरो होता है, साइन पाई भी जीरो होता है, साइन 2π भी जीरो होगा, तो n की किसी भी वैल्यू के लिए जीरो होता है, तो यहां से जीरो का मतलब होता है साइन nπ, नाउ साइन से साइन कैंसिल, या हम कह देते हैं कि दोनों तरफ साइन है तो साइन कैंसिल आउट हो गया, एंड फ्रॉम हियर वी कैन फाइंड दैट p इज इक्वल टू nπ बाय L, हमने इस कांस्टेंट p को कैलकुलेट कर लिया, राइट। और अगर p की वैल्यू, अब मुझे इस कंडीशन को अप्लाई करके p की वैल्यू मिली ना, तो अगर इस p की वैल्यू को अपने इस लास्ट सॉल्यूशन में पुट कर देंगे सो व्हाट वी गेट द नेक्स्ट सॉल्यूशन, व्हाट इज दैट, c2 c3 sin ऑफ p की जगह तो वैल्यू पुट करनी, तो p की जगह क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा nπx/l, एंड दिस e टू द पावर माइनस, यहां भी p है तो इसकी जगह वैल्यू पुट कर सकता हूं, तो ये हो जाएगा n²π²l²(t), तो ये मेरा सॉल्यूशन बन जाएगा किसके बाद, आफ्टर अप्लाइंग द सेकेंड बाउंड्री कंडीशन, दिस इज माई सॉल्यूशन, राइट। अब आप यहां पे भी सॉल्यूशन छोड़ सकते हैं बिकॉज इसने क्या बोला था, वी हैव कैलकुलेटेड फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन, तो सॉल्यूशन तो हमारा ये भी था, राइट, सॉल्यूशन हमने ये कैलकुलेट कर लिया था, दिस इज द सॉल्यूशन, बट इस सॉल्यूशन के अंदर जब मैंने बाउंड्री कंडीशन गिवन है तो बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करके वी हैव कैलकुलेटेड द फर्स्ट सॉल्यूशन, और जब सेकंड बाउंड्री कंडीशन लेट करी तो फाइनली ये सॉल्यूशन फर्दर रिड्यूस हो गया इन दिस फॉर्म। सो दिस इज अवर लास्ट एंड फाइनल सॉल्यूशन, जिसको हम फर्दर एक फॉर्म में लिख सकते हैं, क्या, कि अगर मैं इन दोनों C2 और C3 को एक और कांस्टेंट लेट कर लूं, मैं इसे और जनरलाइज कर सकता हूं, सो आई कैन राइट दिस इक्वेशन इन दिस फॉर्म, vxt इज इक्वल टू bn sin nπx/l e टू द पावर माइनस n²π²ln²t, और जनरलाइज फॉर्म में लिखना है तो हम यहां पे समेशन यूज कर सकते हैं, समेशन n इज इक्वल टू 1 टू इनफिनिटी bn e टू द पावर माइनस n²π²ln²t sin nπx/l, बिकॉज यहां पे n क्या है, यहां पे n वेरिएबल है लाइक 0 1 2 3 या 1 2 3 से स्टार्ट कर लीजिए, सो दैट्स व्हाई हम यहां पे समेशन लगा के भी लिख देते हैं। सो दिस इज द फाइनल सॉल्यूशन फॉर दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम बाय अप्लाइंग द बाउंड्री, आफ्टर अप्लाइंग द बाउंड्री कंडीशन, राइट। सो दिस इज द मेथड ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल। अब आपके पास दो क्वेश्चन हो चुके हैं, एक क्वेश्चन हमने लास्ट लेक्चर में किया था, एक क्वेश्चन आपने इस लेक्चर में कर लिया है, इन्हीं दो क्वेश्चन को मैं फिर बोलूंगा, इन्हीं दो क्वेश्चन को फिर से प्रैक्टिस कीजिए, दोनों क्वेश्चन को एक साथ वापस लगाइए, सो दैट आपके पास ये जो मेथड है इसमें आपको और कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, बिकॉज यही मेथड
इज अ कैलकुलेटर ऑफ दिस यूनिट. यही मेथड बार बार हर एक क्वेश्चन में यहाँ पे रिपीट होना है. तो मैं हर क्वेश्चन में इस मेथड को रिपीट नहीं करूंगा, मैं हर क्वेश्चन में आपको कुछ सॉल्यूशन तक छोड़ दूंगा कि आपने ये स्टेप एज इट इज करने हैं फ्रॉम द प्रीवियस लेक्चर्स एंड वी गेट द फाइनल दिस सॉल्यूशन. और फिर उस सॉल्यूशन पे किस तरह से कंडीशन अप्लाई होंगी वो डिपेंड करता है क्वेश्चन टू क्वेश्चन. राइट, सो विद दिस ये लेक्चर यानी ये जो मेथड है यहाँ पे मैं इसे कंप्लीट करता हूँ, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल. नाउ नेक्स्ट लेक्चर में हम इस यूनिट का नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, दैट इज कॉल्ड सॉल्यूशन ऑफ वन डायमेंशनल वेव इक्वेशन. वेव इक्वेशन की बात करेंगे कि वेव इक्वेशन क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे और उसका सॉल्यूशन कैसे ड्राइव होता है. राइट, तो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.